हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है दीपांकर। आप देख रहे हैं टेक्निकल डिप। दोस्तों, आज मैं करने वाला हूँ Redmi 4 का अनबॉक्सिंग। तो ज़्यादा देर ना करते हुए आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों चलिए इसको खोलते हैं। यहाँ पर एक सील है। तो दोस्तों मेरे पास जो वेरिएंट है वो 2GB वेरिएंट वाला है। इसका दो और वेरिएंट है। एक आता है 2GB रैम 16GB स्टोरेज और एक आता है 3GB रैम 32GB स्टोरेज और एक है 4GB रैम 64GB स्टोरेज। तो चलिए हम इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर एक और सील है। तो ये है हम लोग का Redmi 4 और मैंने गोल्डन कलर वाला ऑर्डर किया था। तो देखते हैं कैसा है फ़ोन। तो आप देख सकते हैं बहुत प्रीमियम लुक है इसका। 2.5T कर्व ग्लास से बना है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर है आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन 435 चिपसेट और ये रन करता है एड्रीनो 505 पे। तो आप देख सकते हैं बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा मोबाइल है। तो चलिए मैं इसको बूट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने बूट कर लिया फ़ोन को, आप देख सकते हैं। और आपको कुछ चीज़ दिखा देता हूँ। बॉक्स के अंदर हमको मिल रहा है एक एडाप्टर। तो आप देख सकते हैं ये एक फास्ट चार्जर तो नहीं है, लेकिन ये नॉर्मल चार्जर है। और यहाँ पर आपको मिल रहा है एक USB, माइक्रो USB है ये। और आपको मिलेगा एक सिम इजेक्टर टूल। तो आप देख सकते हैं। तो हम अभी मोबाइल में आते हैं, देखते हैं इसके अंदर कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मिल रहा है। तो यहाँ पर हम सेटिंग्स में जाएंगे, अबाउट फ़ोन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग को मार्शमेलो मिल रहा है 6.01। यहाँ पर मार्शमेलो है। और Xiaomi ने प्रॉमिस किया है कि इसमें जल्द ही नौगत अपग्रेड आएगा। तो बहुत अच्छा बात है। ओवरऑल मोबाइल बहुत अच्छा है, मुझे भी बहुत पसंद आया है। बहुत अच्छा मोबाइल है। आप देख सकते हैं यहाँ पर MIUI 8 है। तो कैमरा भी बहुत अच्छा है। सब कुछ बढ़िया लगा है मुझे इसका। अब देखते हैं कुछ दिन चला के कैसा लगता है। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक यू।